दोस्तों क्या आप इस बात पे यकीन कर सकते हैं कि शुतुरमुर्ग पत्थर खाया करते हैं? इस बात पर यकीन करना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन ऐसा होता है। इसके पीछे का क्या कारण है, आइए इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें। लेकिन दोस्तों होता कुछ ऐसा है कि शुतुरमुर्ग के पास दांत नहीं होता है, जिसके कारण शुतुरमुर्ग जिस भी चीज को खाते हैं वो डायरेक्ट निगल जाते हैं और उन्हें वो अच्छे से पचा नहीं पाता। इसलिए फ्रेंड्स शुतुरमुर्ग को पत्थर खिलाए जाते हैं, जिसके कारण पत्थर पेट में जाकर उन भोजन को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है और शुतुरमुर्ग के पेट में मौजूद पत्थर पूप के सहारे बाहर निकल जाता है।